Good morning, this is Dr. Bhupesh from Dr. BKM Institutes. Today is Monday, 30th of August. So we are trying to execute speaking task today. So what it says basically, first of all, when you will get the task in your hands, try to be calm. Please understand that you are in a hospital ward. That means you are in a hospital. And then read the second thing. You have been cold. So this is a passive voice. Please try and understand. B plus third form. That means you have been called to the patient's bedside by the patient. It is a passive voice. Yani ki patient ne aapko bulaya hai. Please is baat ko samajhna hai. Passive voice isi liye sabse zyada important hote hain. Hame lagta hai ye sirf writing mein important hote hain. That is what I am telling you again and again. Apart from the writing itself, passive voices are very important in speaking, in reading, in listening, because passive voices are everything. That is the base of English. So that is why I always say this is what Dr. BKM Institutes offer you separately. And today I forgot to speak our number. It's +917696734256. If you are looking out for the best coaching, we definitely are here to serve you. So whenever you read anything like you have been cold, so that means B plus third form. B plus third form always means a passive voice. That means aapko bulaya gaya hai patient ke dwara. तो ये अगर ये नॉर्मल लाइन बनानी होती ना, अगर ये नॉर्मल लाइन दी होती आपको ऐसे लिखा होता पेशेंट हैज कॉल्ड यू, तो एक्टिव में सब्जेक्ट वापस आ जाता है कि पेशेंट ने आपको बुलाया है, पेशेंट हैज कॉल्ड यू, तभी इसका पैसिव वॉइस बनता है. यू हैव बीन, आपका ऑब्जेक्ट जो होता है वो सब्जेक्ट बन जाता है. यू हैव बीन कॉल्ड बाय द पेशेंट टू हिज बेड साइड. कहने का मतलब ये है, प्लीज इस चीज को 10 बार 20 बार जितनी बार भी सुन सकते हो सुनो. आपको एक्टिव पैसिव अच्छे से पता होना चाहिए, तभी हम जब टुडे की राइटिंग में करते हैं, टुडे पेशेंट को डायग्नोज किया गया है, तो हम यही करते हैं. टुडे द पेशेंट हमारे द्वारा डायग्नोज किया गया, पेशेंट हैज बीन, क्योंकि पेशेंट सिंगुलर है इसलिए हैज बीन डायग्नोज, वही थर्ड फॉर्म. बिल्कुल हैज बीन के साथ थर्ड फॉर्म लगाते हैं, बाय अस, तो डायग्नोज बाय या बाय द डॉक्टर. तो कहने का मतलब ये है कि प्लीज पैसिव वॉइस और एक्टिव में फर्क समझो. जब प्रेजेंट में होता है तो पेशेंट हैज कॉल्ड यू, जब इसका एक्टिव बनेगा यू हैव बीन कॉल्ड बाय द पेशेंट. तो यू हैव बीन कॉल्ड बाय द पेशेंट मतलब कि भाई पेशेंट ने आपको बुलाया है. पेशेंट वॉज सपोज टू गो इन फॉर हिज सर्जरी एट 10 AM एंड वॉज सेकेंड ऑन द लिस्ट, बट द सर्जरी वॉज डिलेड बिकॉज द प्रीवियस पेशेंट हैड सम कॉम्प्लिकेशंस ड्यूरिंग द सर्जरी. So the guys who are listening to our recordings by the Dr. BKM Institute's first time, please understand. That is why we say we always teach from the basics. जैसे यहाँ पे समझना है, OIT speaking is not always about कि आपको medications का आएगा, आपको उनकी knowledge होनी चाहिए. OIT does not demand any knowledge. OIT speaking is all about how do you handle the patient. आप patient को handle कैसे करते हो? कई बार patient को waiting में रखना है, कई बार patient को समझाना है कि doctor अभी आ रहा है. तो जैसे आज के case में हमें बताया है कि 10 तो हमेशा मेडिकल बेस्ड टास्क को ऐसा जरूरी नहीं है, कई बार सिर्फ एंगर मैनेजमेंट होता है. देखो यहाँ पे दे रखा है पेशेंट की डॉटर एंग्री है, तो आज का टास्क जो है हमारा उसे अगर मैं प्रिसाइजली अपने वे में कहूँ तो मैं इसे कहूंगा आज एंगर मैनेजमेंट का टास्क है कि हाउ वुड यू मैनेज द एंगर ऑफ द पेशेंट इन हॉस्पिटल सेटिंग. तो दैट इज वट दे वॉन्ट फ्रॉम यू. द पेशेंट वॉज सपोज टू गो इन फॉर हिज सर्जरी एट 10 AM एंड वॉज सेकेंड ऑन द लिस्ट, but the surgery was delayed. Again a passive voice. Surgery was delayed by the hospital, by the doctor. ये भी passive voice है. Is, MR, was, were. यानी B की third form होती है. ये मैं आपको बात बस सुनाता हूँ. B की तीन forms होती हैं. Is, MR, ये first form होती है present में. Past में B की second form होती है was, were. और B की third form होती है been. या फिर being. इनमें से किसी के साथ भी जब verb की third form लगी हो तो हमेशा ये पैसिव वॉइस है. तो इसमें से इज एम आर वॉज वर थर्ड फॉर्म, या पहले जब पहले वाली बात की थी उसमें बी प्लस थर्ड फॉर्म था, यू हैव बीन कॉल्ड, तो ये वाला था बीन प्लस थर्ड फॉर्म. तो बी का कोई भी रूप, इज एम आर, वॉज वर, बींग, ये कोई भी रूप अगर थर्ड फॉर्म के साथ होता है तो इट्स अ पैसिव वॉइस, यानी ये काम किसी के द्वारा हुआ है. तो सेम, यू हैव बीन कॉल्ड, द पेशेंट वॉज सपोज्ड, ये भी पैसिव वॉइस है. द पेशेंट वॉज सपोज्ड वॉज सेकेंड इन द लिस्ट, बट द सर्जरी वॉज डिलेड, लेकिन सर्जरी को डिलेड किया गया डॉक्टर के द्वारा, हॉस्पिटल के द्वारा, बिकॉज द प्रीवियस पेशेंट हैड सम कॉम्प्लिकेशंस ड्यूरिंग द सर्जरी, क्योंकि जो इससे पहले पेशेंट आ रहा था उसको सर्जरी में कोई कॉम्प्लिकेशन होगी तो डॉक्टर वहां पे बिजी हो गया. अपेरेंटली ही हैड नेवर हैड एन एनेस्थेटिक बिफोर, तो जो पहले वाला पेशेंट है उसको कभी
एनेस्थीजिया नहीं दिया था एंड वॉज सफरिंग फ्रॉम पोस्ट ऑपरेशन वॉमिटिंग, हैड नॉट पास्ड यूरिन एंड इज इन पेन, तो वो पेन में है, उसको दिक्कत ही है। तो पेशेंट की डॉटर बहुत एंग्री है एंड वॉन्ट्स टू टॉक टू यू। तो आज का जो हमारा एंगर मैनेजमेंट का टास्क है ओईटी का, तो अगेन ओईटी को हमेशा मेडिकल मत समझो, दे वॉन्ट यू, हाउ विल यू मैनेज द पेशेंट इन डिफरेंट काइंड ऑफ सेटिंग। समटाइम्स पेशेंट वुड बी एंक्शियस बिकॉज ही हैज बीन इन्वॉल्व इन एन एक्सीडेंट, समटाइम्स इट वुड बी डिफरेंट, समटाइम्स इट वुड बी एंगर मैनेजमेंट। सो टूडे इज एंगर मैनेजमेंट, सो फाइंड आउट वाई द पेशेंट्स डॉटर इज एंग्री। सो सबसे पहले तो हम उसे पूछेंगे, मैम आप क्यों एंग्री हो, गुस्सा क्यों हो? तो ये क्या होता है, ये पेशेंट को हेल्प करता है अपनी फीलिंग्स को वेंटिलेट करने में, वेंटिलेट या इसे कहते हैं वेंट आउट करने में, यानी अपनी फीलिंग्स को बाहर निकालने में। जब भी पेशेंट आपसे गुस्सा है, वो आपसे आपको जोर जोर से चिल्ला के बोलता है, तो उसकी फीलिंग्स वेंट आउट हो जाती हैं। तो ऑलवेज इस चीज को कहते हैं ऑलवेज बी पैसिव, कुछ मत बोलो, उसको ध्यान से सुनो। ऑलवेज बी सबमिसिव, हमेशा अपने आप को सबमिट कर दो। सबमिट का मतलब होता है कि अपने आप को झुका दो, कि आप सबमिसिव हो जाओ, दिस इज सबमिसिव नेचर, कि कुछ मत कहो, बिल्कुल पैसिव हो। पैसिव ये टेंस की बात नहीं कर रहा, पैसिव का मतलब उसको ये मत कहो, नहीं नहीं उसको रीजनिंग मत दो, आराम से उसको बात कंप्लीट करने दो, उसको अपना गुस्सा वेंट आउट करने दो, फिर उसको बोलो आई एम रियली सॉरी, आई अंडरस्टैंड दैट बीइंग अ डॉटर, आपको डॉटर होने के नाते ये वर्ड समझो, बीइंग को यूज करना सीखो। आई एम रियली सॉरी, I understand that being a daughter, you are feeling really bad. But फिर उसको कहो, पहले अपनी गलती को मानो, I am sorry, I understand that being a daughter, you are feeling very bad, that operation has been delayed. उसको अगर आप passive voice लगाना चाहते हो, that practice से होगा, सब कुछ practice से होगा, इसको तीन तीन चार चार बार दस दस बार लिख के देखो, but अपने हाथ से निकलने मत दो English को, 10 times लिखो, 20 times लिखो, जब तक समझ नहीं आता लिखते रहो। So being a daughter, you are feeling bad that the operation has been delayed, but it is because ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि because the previous patient had some complication. तो उसको ये बात आराम से बताओ, लेकिन उससे पहले अपनी गलती जरूर मानो। अगर आप गलती नहीं मानोगे तो anger management का task कभी पूरा नहीं हो पाएगा। Empathize with daughter about the delay, उसको अब बताओ। Second point है, बट बी रियलिस्टिक अबाउट हाउ लॉन्ग द पेशेंट मे हैव टू वेट, लेकिन उसको बताओ कि आपको 15-20 मिनट और वेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे टाइम नहीं दिया हुआ, लेकिन अगर ये टास्क पेपर में आता तो आपको दिया होता कि आपको कितना टाइम वेट करवाना है, 30 मिनट 15 मिनट्स ऐसे दिया होता, तो आप उसको बता दो कि मैम 15-20 मिनट्स लगेंगे, सॉरी डॉक्टर इज ऑक्यूपाइड, डॉक्टर इज बिजी या डॉक्टर इज ऑक्यूपाइड। तो अब डॉक्टर तो गुस्सा करेगी, आई कांट अंडरस्टैंड कि मेरे फादर को आप लेट कर रहे हो, तुम्हारा डॉक्टर बिजी है, तुम्हारे पास दूसरा डॉक्टर नहीं है। कहो सी दी ये ऑपरेशन सारे यही डॉक्टर करता है, दीज ऑपरेशन आर डन, अगेन पैसिव वॉइस, दीज ऑपरेशन आर डन बाय दिस डॉक्टर ओनली एज ही इज एन एक्सपर्ट ऑफ दिस, क्योंकि वो एक्सपर्ट है इस चीज का, ऐसी बातें बोलो, ही इज एन एक्सपर्ट ऑफ दिस। और अभी प्रॉब्लम क्या आई है कि वो हमें पता नहीं था पिछले पेशेंट के साथ कॉम्प्लिकेशन होगी। ट्राई नॉट टू ब्लेम, लेकिन ब्लेम मत करो, कि ऐसे मत कहो कि भाई उस पेशेंट का कसूर है या किसी का भी ब्लेम मत करो। कहो अगर वो पेशेंट भी कहता है कि ये तो डॉक्टर का गलत है, तो कहो सी ऑपरेशन गॉट डिलेड एंड नोबडी शुड बी ब्लेम्ड, कहो नोबडी शुड बी ब्लेम, किसी को ब्लेम नहीं करना चाहिए, ना डॉक्टर को ना किसी पेशेंट को, नोबडी शुड बी ब्लेम्ड As it can happen, ये हो सकता है medical procedures में, it can happen during medical procedures, ऐसी चीजें हो जाती हैं, कई बार complications हो जाती हैं, हम जानबूझ के थोड़ी करते हैं, ठीक है? तो 15 minutes, so doctor will come in 15 to 20 minutes, as he is busy with the previous patient, and the previous patient had some kind of complication during the surgery, because he had never had anesthesia before, so suffered from second form लगाओ, इसलिए उसने सफर किया from post operation vomiting and he did not pass urine and is in pain, so for now doctor is managing that patient, so please calm down and try and understand that each and every patient is important for us and at this point of time the previous patient is very important because he should be fine, only then doctor will be able to operate him. थिएटर स्टाफ बट एक्सप्लेन पोस्ट ऑपरेशन कैन बी अनअवॉइडेबल,
उसको ये बताना है, एंड ऑल्सो इन मेडिकल प्रोसीजर्स दीज काइंड ऑफ इंसिडेंट्स कैन हैपन एंड पोस्ट ऑपरेटिव कॉम्प्लिकेशंस आर अनअवॉइडेबल, कि इनको अवॉइड नहीं कर सकते, ये अपने आप हो जाती हैं. निगोशिएट विद द डॉटर टू प्रिवेंट हर इंसिस्टिंग हर फादर इज डिस्चार्ज. सो फिर डॉटर लास्ट में कहेगी, आई डोंट केयर डॉक्टर, आई डोंट केयर नर्स, आई हैव लिसन टू यू इनफ, आई डोंट वॉन्ट सच काइंड ऑफ बैड हॉस्पिटल वेयर वन पेशेंट इज ऑलरेडी इन अ कॉम्प्लिकेशन एंड द सेकेंड पेशेंट इज नॉट बींग अटेंडेड. Your hospital is a complete mess. I don't like your hospital. I want my father to get discharged. तो उसको समझाओ. ये पॉइंट भी अगर पेपर में आया तो आपको अच्छे से दिया होगा. आपको अपने आप कुछ भी नहीं बोलना होता तो आप OET में इस चीज में निश्चिंत हो सकते हो. You can be satisfied. वहां पे सब कुछ दिया होगा तो प्लीज घबराओ मत. तो आपको वैसे ऐसे पॉइंट पे ये बोलना चाहिए जब वो कहेगी फादर को डिस्चार्ज करो, उसको कहो सी योर फादर इज ऑल रेडी, मतलब पूरा रेडी है. फादर इज ऑलरेडी वाला नहीं, इज ऑल रेडी, अलग अलग, कि वो पूरा तैयार है. ऑल का मतलब पूरा, कंप्लीटली रेडी कहने का मतलब मैं ऐसे भी कह सकता हूँ, योर फादर इज कंप्लीटली रेडी फॉर द ऑपरेशन एंड डॉक्टर विल गेट फ्री विद इन हाफ एन आवर. सो प्लीज ट्राई एंड काम डाउन, आप प्लीज शांत हो जाओ, प्लीज ट्राई एंड काम डाउन. एंड अगेन आई वुड लाइक टू से सॉरी, एंड अगेन I would like to say sorry, but this operation is important for your father. अब उस पेशेंट को आप ऐसे ही रोक सकते हो बस ये कह के कि ये ऑपरेशन आपके फादर के लिए जरूरी है. So if you get your father discharged, अगर आप तुम discharge करवा दोगे, if you get your father discharged, this surgery will be delayed. ये सर्जरी डिले हो जाएगी एंड योर फादर मे हैव अदर कॉम्प्लिकेशंस, आपके फादर को दूसरी कॉम्प्लिकेशन हो सकती हैं, तो प्लीज जल्दी मत करो. सो प्लीज डोंट हरी, वी आर रियली सॉरी एंड इट इज नॉट अवर फॉल्ट. ड्यूरिंग मेडिकल प्रोसीजर्स कॉम्प्लिकेशंस मे हैपन, प्लीज ट्राई एंड अंडरस्टैंड. इट इज नॉट अवर फॉल्ट, इट इज नोबडीज फॉल्ट. व्हेन वी डू एनी मेडिकल प्रोसीजर there are certain chances of complications which may happen, but these are very rare. So please don't worry, don't panic. And even after the complication, doctor is handling this patient. So the patient is fine now. So you are in one of the best doctor's hands. You are in the safest hand of the doctors. So please do not worry. Your father is also going to be fine after the operation. But at this point of time, इस टाइम पे डिस्चार्जिंग हिम विल नॉट यू नो इम्प्रूव योर फादर्स हेल्थ, रादर योर फादर्स कंडीशन माइट गेट वर्स. सो प्लीज योर डॉक्टर इज ऑलरेडी, ऑपरेशन इज ऑलरेडी, योर ऑपरेशन थिएटर इज डिफरेंट फ्रॉम द प्रीवियस पेशेंट, सो एवरीथिंग हैज बीन सेट, वी आर जस्ट वेटिंग फॉर द डॉक्टर टू कम. सो प्लीज अंडरस्टैंड. सो आप ऐसे कह सकते हो, मीन वाइल आई एम विद यू टिल द टाइम डॉक्टर इज नॉट हेयर. I am taking vitals of your father, मतलब मैं लगातार vitals ले रही हूँ. I am taking vitals of your father continuously, so nothing wrong will happen. कुछ भी गलत नहीं होगा, कुछ भी गलत नहीं होगा, कुछ भी गलत नहीं होगा. Nothing wrong will happen, क्योंकि मैं आपके साथ हूँ. As I am here only, जब तक डॉक्टर नहीं आता, by the time doctor comes. By the time doctor gets free or your doctor becomes available for your father, तब तक हम आपके साथ हैं. I am constantly taking the vitals. And your father is all fine. बिल्कुल ठीक है. तो please अपने गुस्से को शांत करो. So please be calm. So that is how you will complete the speaking. अब मैं आपको एक बार अच्छे से बोल के दिखा देता हूँ. So good morning. Sorry, यहाँ पे तो एक patient setting है, तो यहीं से शुरू हो. Good morning. My name is this. So how can I help? Well, nurse, can't you see my father is already like he wants to undergo an operation, and your surgery was supposed to be at 10 AM. It is already 11 AM. You are delaying the surgery. I don't know what's going on. So I'm really sorry. I understand that your father was supposed to be operated at 10 AM. But there has been some kind of a complication
with the previous patient. So we are waiting for that patient to be fine. Well, nurse, what kind of hospital is this? Like, can't you understand? You, my father has not taken anything since morning. He's already anxious for the operation and you are just delaying things. Like, how could you do all these things? Well, I'm really sorry. Once again, it is not something that is in our hands because some kind of complications can happen during the surgery. It is nobody's fault. Actually, what happened is that the previous patient did not have any anesthesia before in his life. So he had some kind of post-operation vomiting and did not pass urine and is in pain. Well, nurse, I don't think so. This hospital is good enough. My father would be all wrong as well. You would not be able to take care of my father. You could not take care of the previous patient. How would you take care of my father? See, I understand what you mean. And I can also understand that being a daughter, you are feeling bad that operation has been delayed. But it is because of the that complication that has happened with the patient, which is very rare. Jo bahut kam hoti hai, which is very rare. Please do not panic. Give us some time. The operation of your father is just going to happen within like 15-20 minutes. Doctor has already handled the patient, previous patient well. The previous patient is also safe. So doctor will be coming here soon and will operate you. But nurse, why don't you understand? Like, I'm really anxious. I don't think I'm in the right hospital. I think I should take my father somewhere else. See, I understand what you are saying, but it is not right at this moment because your father is completely ready for the operation, which is just going to start within like 15-20 minutes. So please try and be calm. Again, I would like to say sorry, but this operation is really important for your father. So if you get your father discharged, your father may have other complications. So please do not hurry and do not panic and do not take any wrong decision. Your father is in safe hands. Well, nurse, but I really do not understand. I don't know what to tell you. See, I understand once again, and I again pass on my sincere apology. And till that time, by the doctor comes, I am here. I am constantly taking the vitals of your father. Your father is all fine at the moment. And I am also here. So nothing wrong will happen. Please be calm. We all are here for your father and doctor would be coming soon as well. Well, I don't understand. I don't know. Well, see, again, the only thing I would like to tell you that this operation is very important for your father. So please be at calm and I am here as well. All right, nurse. Okay. Yes. So doctor is coming within 15-20 minutes. Meanwhile, I am at your support only. Thank you. So this is how this speaking task will go. And that is how you should do that. So this is Dr. Bhupesh from Dr. BKM Institutes, one of the different topics of speaking, so-called anger management. And today is Monday, 30th of August. Thank you.